दोस्तों, ये लड़का बाइक पर बैठकर कुछ खा रहा है। तभी ये लड़की उसको बोलती है, तुम्हारा पैसा गिरा है। लड़का पैसा लेकर लड़की को पानी पीने को देता है। लड़की जैसे ही पानी पीती है वो बेहोश हो जाती है। लड़का लड़की को उठाकर उसको किनारे ले जाकर उसकी इज्जत लूट लेता है। लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है और लड़के को दूसरी लड़की के साथ देखती है तो लड़का उसको थप्पड़ मारता है। लड़की उसको बोलती है तो वहां से चला जाता है। लड़की दूसरी लड़की को सब बताती है और बोलती है ये पानी में जहर मिलाकर लड़की को देती है। लड़की लड़के को बोलती है गुस्सा मत करो, लो पानी पी लो। लड़का पानी पीता है और मर जाता है। लड़की अपना बदला ले लेती है।